नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू डायरेक्शन स्टडी पॉइंट। मैं हूं सौरभ शुक्ला। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो आरआरबी एनटीपीसी की सीबीटी 2 के बाद जो आपका टाइपिंग टेस्ट अब होगा, तो टाइपिंग टेस्ट के बारे में हम आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाले हैं। और इसके अलावा हम ये भी बात करेंगे कि टाइपिंग की स्पीड हम कैसे बढ़ाएं। देखिए, कन्फ्यूज़न ये भी बना हुआ है कि टाइपिंग हिंदी में होगा, इंग्लिश में होगा, बैक स्पेस काम करेगा या नहीं करेगा। हम सभी बातों को इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। तो इसलिए अगर आपने एनटीपीसी सीबीटी 2 का एग्ज़ाम दिया है तो आप जो है टाइपिंग टेस्ट की तैयारी आज से ही शुरू कर दीजिए, नहीं तो आपको जो है काफ़ी समस्या होने वाली है। तो सबसे पहले हम देखिए बात करते हैं कि जो आपका एनटीपीसी एग्ज़ाम हुआ है उसमें आपके कितने पोस्ट जो हैं जो टाइपिंग वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि टाइपिंग वाले पोस्ट कौन कौन से हैं। देखिए, तो लेवल 2 की सबसे पहले बात करते हैं। लेवल 2 में आपका जो है 3 पोस्ट ऐसे हैं जिसमें टाइपिंग आपका होगा। जैसे कि पहला पोस्ट कौन सा है, जूनियर का क्लर्क कम टाइपिस्ट जो पोस्ट आपका है, इसके लिए आपका टाइपिंग होगा। लेवल 2 में ही अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट, इसमें आपका टाइपिंग होगा। इसके अलावा जूनियर टाइम कीपर है पोस्ट, इसमें भी जो है आपकी टाइपिंग टेस्ट ली जाएगी। इसके अलावा हम बात करेंगे कि लेवल 5 में 3 पोस्ट ऐसे हैं जहाँ पर टाइपिंग ली जाएगी। तो लेवल 5 में भी जो आपका 3 पोस्ट है, जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट और जूनियर टाइम कीपर, इन तीनों पोस्ट के लिए भी आपकी टाइपिंग टेस्ट ली जाएगी। तो अगर आपने इन सभी पोस्ट को अपने प्रेफरेंस में रखा है तो आप टाइपिंग की तैयारी जो है आज से शुरू कर दीजिए, नहीं तो आपको जो है टाइपिंग क्वालिफाई करने में थोड़ी समस्या हो सकती है। अब सबसे हम पहले बात करते हैं कि टाइपिंग किस प्रकार ली जाएगी और क्या क्या आपका इसमें जो है नियम रहेगा। देखिए, हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग की अगर हम बात करें तो आपको हिंदी या इंग्लिश में से कोई भी एक टाइपिंग चुनना होगा, चॉइस आपका रहेगा। दोनों टाइपिंग आपको नहीं करना है, या तो हिंदी या तो इंग्लिश। अगर आप इंग्लिश की टाइपिंग करते हैं तो आपको जो है 30 वर्ड प्रति मिनट की स्पीड से जो है 10 मिनट की टाइपिंग करनी होगी। कितना स्पीड रहना चाहिए आपका इंग्लिश में, 30 वर्ड प्रति मिनट के हिसाब से आपको 10 मिनट टाइपिंग करना पड़ेगा। और इस हिसाब से आपका 10 मिनट में आपके 300 वर्ड जो है आपको टाइप करने होंगे सही सही। 5% जो है आपका यहाँ पर एरर जो है आपका माफ़ रहेगा, तो 5% आपको जो है एरर के लिए छूट मिल जाएगी। इसके अलावा वहीं पर हम हिंदी की बात करें तो अगर आप हिंदी टाइपिंग करेंगे तो आपको 25 वर्ड प्रति मिनट के हिसाब से 10 मिनट में 250 वर्ड जो है टाइपिंग करना होगा। तो इंग्लिश के लिए आपका कितना हो गया, 30 वर्ड प्रति मिनट, और हिंदी के लिए आपका हो गया 25 वर्ड प्रति मिनट। और वहीं हम बात करें कि एक्यूरेसी कितनी होनी चाहिए, तो एक्यूरेसी आपका जो है 95% होना चाहिए। इसमें जो है 5% की जो है आपको गलती की जो है माफ़ी दी जाएगी, यानी कि 5% अगर आप गलत करते हैं तो उसको जो है आपको माफ़ कर दिया जाएगा। एक बड़ी बात थी यहाँ पर कि आपका बैक स्पेस काम करेगा नहीं करेगा। तो देखिए, बैक स्पेस आपका काम नहीं करेगा। सबसे बड़ी देखिए रेलवे में यही अंतर है कि बैक स्पेस अगर काम नहीं करता है तो टाइपिंग करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि गलती की संभावना फिर बढ़ जाएगी। तो इस वीडियो में हम भी बताएंगे कि आपको जो है कैसे आप तैयारी करें कि आप जो है टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई कर जाएँ बिना बैक स्पेस किए। तो इतनी जानकारी आपको पसंद आई होगी। अब सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपको टाइपिंग की स्पीड बढ़ानी कैसे है। तो टाइपिंग स्पीड बढ़ाने के लिए अब हम बात करते हैं कि आपको टाइपिंग स्पीड बढ़ाने के लिए क्या करना होगा। देखिए, हम इस वीडियो में 2 चीज़ देखने वाले हैं। तो सबसे पहला बात हमारा क्या रहेगा, देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपको प्रैक्टिस कहाँ पर करनी चाहिए। तो देखिए, एक आता है आपका सोनी टाइपिंग ट्यूटर। इसके अलावा भी आप किसी भी सॉफ्टवेयर पर टाइपिंग कर सकते हैं, क्योंकि आपका जो टाइपिंग लिया जाएगा वो सॉफ्टवेयर पर ही लिया जाएगा। तो आपके पास जो भी सॉफ्टवेयर है, चाहे तो टाइपिंग मास्टर हो सकता है, जेआर टाइपिंग ट्यूटर हो सकता है, सोनी टाइपिंग। इसके अलावा आप जो है ऑनलाइन बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं, जैसे कि इंडिया टाइपिंग, तो बहुत सारे हैं, आप वहाँ पर भी कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर जो है सोनी टाइपिंग ट्यूटर लिया है, और यहाँ पर जो है हम टेक टेस्ट वाला जो है पार्ट है इसको हम क्लिक करते हैं। अब देखिए आपको करना कैसे टाइपिंग, क्योंकि इस वीडियो में हम यही बताने वाले हैं कि आपको जो है टाइपिंग करना कैसे। देखिए, सबसे पहले करना है कि आपको जो बैक स्पेस को जो है आपको डिसेबल कर देना है। क्या करना है, बैक स्पेस जो है आपका डीएक्टिवेट होना चाहिए, क्योंकि बैक स्पेस के बिना आपको टाइपिंग की प्रैक्टिस करना आना चाहिए। क्योंकि बैक स्पेस आप एक भी दबा नहीं पाएंगे, इसलिए आपको टाइपिंग करने में काफ़ी परेशानी होगी। तो आइए हम अब 2 मिनट का आपको जो है टाइपिंग करके डेमो दिखाते हैं कि आपको टाइपिंग। देखिए, जब भी आप शुरुआत करेंगे तो बिल्कुल धीरे धीरे टाइपिंग करिए, और बैक स्पेस का यूज़ आपको बिल्कुल नहीं करना है। तो आइए हम सबसे पहले 2 मिनट टाइपिंग करके आपको दिखाते हैं। बिल्कुल देखिए, हम धीरे धीरे प्रयास करेंगे कि कैसे हम टाइपिंग करें, और गलती करने की कोशिश कम से कम करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं 2 मिनट का टाइपिंग।
देखिए जब आप शुरू में टाइपिंग करेंगे तो आपसे कुछ गलती भी होगी, तो उस गलती को छोड़कर जो है आपको आगे लगातार बढ़ना होगा, क्योंकि आप बैक स्पेस का यूज़ तो कर नहीं पाएंगे। इसलिए आप प्रयास करिए कि बैक स्पेस का यूज़ मत करिए, और धीरे धीरे जो है आपको आदत पड़ जाएगा कि आप जो है जिस बटन पे उंगली रखेंगे आपका सही बटन पे उंगली पड़ेगी, तो गलती की संभावना धीरे धीरे जो है कम होती जाएगी। तो देखिए यहाँ पर टाइपिंग पूरा हो गया है 2 मिनट का, और यहाँ पर जो नेट स्पीड आई है वो 40 वर्ड पर मिनट और ग्रॉस स्पीड आई है 48 वर्ड पर मिनट। लेकिन देखिए यहाँ पर जो एक्यूरेसी है वो 82% ही आई है। देखिए जब आप शुरू में टाइपिंग करेंगे बिना बैक स्पेस के, तो आप जो है एक्यूरेसी आपकी जो है थोड़ी सी कम आएगी। इसलिए आपको जो है लगातार जो है टाइपिंग करते रहिए 10-10 मिनट करके, और बाद में जो है आपकी एक्यूरेसी बढ़ जाएगी। देखिए एक्यूरेसी बढ़ाने का एक तरीका और है कि आप लगातार प्रैक्टिस करके करेंगे ही, लेकिन एक तरीका यहाँ पर एक्यूरेसी बढ़ाने का और है, तो उसको हम देखते हैं। यहाँ पर देखिए आपके पास जो है एक और होना चाहिए JR टाइपिंग ट्यूटर, क्योंकि JR टाइपिंग ट्यूटर में आप हिंदी में भी टेस्ट दे सकते हैं और इंग्लिश में भी टेस्ट दे सकते हैं। तो आप JR टाइपिंग ट्यूटर ओपन करके एक काम आप और कर सकते हैं। देखिए एक यहाँ पर सेंटेंस आता है, द क्विक ब्राउन फॉक्स जम्प्स ओवर द लेज़ी डॉग। अब देखिए इससे फ़ायदा क्या होता है। ये जो आपका एक से लाइन दिया हुआ है, द क्विक ब्राउन फॉक्स जम्प्स ओवर द लेज़ी डॉग, इसमें आपके एक ही सेंटेंस में A से Z तक के सारे लेटर आते हैं, इसलिए आपकी जो है उंगली की प्रैक्टिस जो है इस पर लगातार हो जाएगी। तो आप जब भी टाइपिंग करने बैठिए तो आप 5 मिनट या 2 मिनट जो है इसको आप अगर टाइपिंग करते हैं तो आपकी जो फिंगर की स्पीड है वो बढ़ जाएगी। तो देखिए इसको भी हम 2 मिनट आपको करके दिखाने वाले हैं। बिल्कुल धीरे धीरे करिए, आपकी जो है बैक स्पेस का यूज़ आपको इसमें भी बिल्कुल नहीं करना है। तो आइए 2 मिनट इसको भी करके देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर 2 मिनट का हमने टाइपिंग किया है। देखिए यहाँ पर स्पीड तो आई है 82 और 79, इससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आपका इसमें एक ही सेंटेंस बार बार था। एक्यूरेसी 96 आई है। तो देखिए इसको करने से फ़ायदा क्या होगा आपका, तो जो आपका ये एक ही सेंटेंस बार बार टाइप करने से आपकी जो है उंगली की स्पीड जो है बढ़ेगी, और आपको A से Z तक के सारे लेटर जो है आपको एक ही लाइन में टाइप करने को मिलेंगे। तो आपका जो है उंगली हर बटन पर जो है एक बार ज़रूर पहुँचेगा हर सेंटेंस में। तो इससे जो होगा आपकी जो है स्पीड जो है काफ़ी अच्छी बढ़ जाएगी। तो इसको जो है आप टाइपिंग स्पीड बढ़ाने के लिए जो है आप इसको ज़रूर यूज़ करिए। इसके अलावा आप JR टाइपिंग ट्यूटर पर जो है आपका 10 मिनट का भी टेस्ट दे सकते हैं। आपको बस याद ये रखना है कि आपको जो है बैक स्पेस का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है, और लगातार आप टाइपिंग करते रहिए। देखिए हम आपको वीडियो लगातार बीच बीच में देते रहेंगे। अगली बार जब हम वीडियो बनाएंगे तो आपको जो है हम 10 मिनट का जो है पूरा डेमो करके दिखाएंगे कि आपको 10 मिनट कैसे धीरे धीरे टाइपिंग करनी है, और आपको जो है
देखिए 30 स्पीड आपकी आसानी से आ जाएगी। आपको कम से कम 95% एक्यूरेसी जो है मेंटेन करना होगा। शुरू में गलती कम हो ज़्यादा होगी, लेकिन बाद में गलती सुधर जाएगी। इसलिए आप जो है लगातार प्रैक्टिस करते रहेंगे और बिना बैकस्पेस का यूज़ किए धीरे धीरे टाइपिंग करिए, बिल्कुल स्पीड आपकी जो है बढ़ जाएगी। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। वीडियो पसंद आए तो जरूर शेयर करिए। कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं जरूर पूछिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।